प्रियंश प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। प्रियंश कोई आपको दिल से याद कर रहा है, कृपया अपना फ़ोन उठाएं। प्रियंश समवन इज़ कॉलिंग यू। प्रियंश प्लीज़ पिक अप द फ़ोन, समवन इज़ कॉलिंग यू। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है आदिल और मैं लेकर आया हूँ प्रियंश नाम की रिंगटोन। प्रियंश नाम की रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप किसी भी नाम की रिंगटोन बनवाना चाहते हैं जैसे कि प्रियंश नाम की रिंगटोन थी तो मेरे चैनल F9 को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस वीडियो को लाइक और वीडियो को ज़्यादा